गोविंद ने कहा, अरे बहन लाज तो तोरी ब्याज मेरा, मोर तुम्हार पड़ा था, अभी तत्काल में तुम्हारी प्यास। और गोविंद हंसे। आज एक नया अवतार धारण करके, वस्त्रावतार धारण करके द्रौपदी के वस्त्र में प्रवेश कर गए और दुशासन खींचता जा रहा है। उसे पता नहीं है सारी बीच नारी, किनारी बीच सारी, सारी ही किनारी है, किनारी ही की सारी है। भगवान और वो भी कन्हैया को याद आया, अरे बहन जिस समय गोविंद की अंगुलियां कटी, द्रौपदी ने साड़ी के पल्लू को फाड़ के बांधा था। गोविंद को याद आया, अरे बहन साड़ी के बदले तो तुझे साड़ी ही देना होगा। हम लोग सोचते हैं भगवान का भजन करेंगे कुछ मिलने वाला नहीं, हम भगवान के साथ कुछ करेंगे। आप जरा अनुभव करो, एक साड़ी का एक किनारा द्रौपदी ने बांधा था और उस एक किनारे को बांधने का सब कुछ दे डाला। आज स्वयं उन्होंने एक नया अवतार धारण किया, वस्त्र अवतार धारण करके द्रौपदी के वस्त्र में प्रवेश कर गए और उनकी भी मर्यादा का रक्षण किया, उनकी भी मर्यादा का पालन किया। इसलिए कहा है, तू आवे पगिए मैं आऊं पग साथ। एक पग चल करके उस परमात्मा के नाम पर देखते, चलो तो पहले और चल करके फिर देखो ना, वो 100 कदम 60 कदम अगर आपके लिए हाथ बढ़ाए खड़ा न रहे 100। अच्छा आप ये बताओ, आप कितनी जगह मंदिर का दर्शन करने गए हो, कहीं भगवान की मूर्ति आपको ऐसे मिली है क्या? जहां भी देखो भगवान हाथ उठाए खड़े हैं। आओ तो सही, एक बार हृदय से न लगाया, अंग से भर न लिया, फिर कहना आप जाओ तो सही। और यही बात भीष्म पितामह ने संकल्प किया था, केशव जो नहीं शस्त्र गहाऊं, तो लाहू गंगा जननी को शांतन सुतन कहाऊं। अरे कन्हैया, अगर मैं आपको शस्त्र नहीं उठवाया तो मैं गंगा पुत्र नहीं, शांतनु बिहारी नहीं। कन्हैया ने कहा, अच्छा ठीक है। और जैसे आज भीष्म पितामह दुर्योधन की तरफ से मुख्य सेना नायक बनकर के युद्ध करने के लिए तत्पर हुए, जब बाबा के बाणों की बरसात शुरू हो जाए, सारे लोग इधर से उधर हो जाए। एक बात दुर्योधन ने कह भी दिया, पितामह युद्ध तो आप मेरी तरफ से करते हो, लेकिन आपका प्रेम पांडवों की तरफ भी थोड़ा थोड़ा झलकता है। कन्हैया ने कहा, भीष्म पितामह ने कहा, दुर्योधन शायद तुझे विश्वास नहीं है, एक काम करना, आज की रात्रि अपनी पत्नी भानुमति को मेरे पास भेज देना और मैं उसे अखंड सौभाग्यवती का आशीर्वाद दे दूंगा, तब तो तुझे विश्वास होगा। और आज ये बात भीष्म पितामह ने तो कह दिया, पर दुर्योधन को ये बात समझ में नहीं आई। और दुर्योधन ने क्या किया, बोल गया। वो तो समझता था बस बात ऐसी है, लेकिन भानुमति न जा सकी। भानुमति के जगह पर आज द्रौपदी द्वारका भी श्री कृष्ण के साथ चल पड़ी। और जैसे गोविंद लेकर के द्रौपदी को चले, द्रौपदी के चरणों में चरण पादुका थी। अर्धरात्र की बेला में बाबा की लगी समाधि थी, एक सदवा नारी सदवापन को दर्शाती थी। अर्धरात्रि का समय, चरणों से चरण पादुका की चट चट की आवाज आवे। कन्हैया ने कहा, जरा ये चरणों की पादुका को उतारो न, खोलो न। और जैसे द्रौपदी ने चरणों की पादुका को उतारा, फट से गोविंद ने उसे उठाया और हाथ से उठा करके पीतांबर में दबा के बगल में रख दिया। ये प्रेम तो मेरे गोविंद के अलावा भला किसमें हो सकता है? भक्तों की
अपने हाथ से उठाने का कार्य करते, ये प्रेम, ये करुणा लेकर के गए। और जैसे भीष्म पितामह के पास गई, भीष्म पितामह तो समाधि में बैठे थे, और जैसे जाकर के बाबा के चरणों में सर को झुकाया। आज भीष्म पितामह को पता है आज की रात्रि मेरे पास भानुमति आने वाली है। भीष्म पितामह ने तुरंत भानुमति समझ करके द्रौपदी को अखंड सौभाग्यवती का आशीर्वाद दे डाला। और जैसे अखंड सौभाग्यवती का आशीर्वाद दिया, द्रौपदी ने कहा पितामह खबरदार, मेरे एक नहीं है, मेरे तो 5 पति हैं। जैसे द्रौपदी के मुख से आवाज निकली मेरे 5 पति, भीष्म पितामह की नेत्र खुली और झरझर आंसू गिरे। द्रौपदी तुम इस रात पितामह, क्या मैं आपकी पुत्र वधू नहीं क्या? द्रौपदी तुम ठीक कहती हो पितामह, क्या आपके आशीर्वाद पे मेरा अधिकार नहीं है क्या? क्या मैं आपकी पुत्र वधू नहीं हूं क्या? आपका एक आशीर्वाद भानुमति के लिए है क्या? मेरा कोई अधिकार नहीं है आपके प्रति? द्रौपदी विलंब पड़ी। पितामह ने कहा द्रौपदी सर्वस्व कहा, लेकिन तुम्हें लाने वाला कौन है, ये बात तो जरा बताओ। द्रौपदी ने कहा मुझे लाने वाला तो मेरा एक प्रिय, मेरा प्राण वल्लभ श्री कृष्ण, जिसको द्वारपाल दूर ही रोक रखा है, द्वार पर बैठे एकांत वन में। भीष्म पितामह दौड़ करके गए, गोविंद के चरणों में गिर पड़े। केशव, एक करुणा, एक कृपा आपकी जिसके जीवन में पल पल भला बरसती है, भला उसका कौन जीवन में बाल माता कर सकता है? भीष्म पितामह ने गोविंद को प्रणाम किया, द्रौपदी से कहा द्रौपदी जाओ, तुम्हारे एक भी पति का बाल बाका कोई नहीं कर पाएगा, ये तो मेरा अखंड आशीर्वाद तुझे मिला। जिस आशीर्वाद को भानुमति की तलाश थी, आज वो आशीर्वाद तो द्रौपदी को मिल गया। इधर आज यही बात जिस समय भीष्म पितामह, आज गोविंद ने एक बात कहा था, पितामह मैं युद्ध में शस्त्र नहीं उठाऊंगा, भीष्म पितामह ने भी ये प्रतिज्ञा कर ही लिया था। आज जैसे युद्ध की शुरुआत हुई, भीष्म पितामह ने बाणों की जैसे शुरुआत किया अर्जुन की तरफ, अर्जुन का मुकुट कहीं गिर रहा है, बाजूबंद कहीं गिर रहा है, कुंडल कहीं गिर रहा है। और जैसे स्वयं सारथी बने द्वारिकाधीश श्री कृष्ण, सारथी देख रहे हैं आज तो बाबा कमाल करके रख दिया। और जैसे भीष्म पितामह के बाण रथ की पहिए की तरफ चले, रथ का पहिया टूट करके जैसे अलग हुआ, स्वयं द्वारकाधीश रथ के नीचे कूद पड़े, जैसे कोई सिंह एक हिरणे की तरफ छलांग लगाता है शिकार करने के लिए। आज ठीक उसी प्रकार से गोविंद भीष्म पितामह की तरफ सिंह की भांति धनुष और बाण लेकर के आगे बढ़ते हुए दिखाई पड़े। भीष्म पितामह ने कहा बस केशव, ये मेरा धनुष और बाण आपके श्री चरणों में, और तुरंत फेंक दिया। क्या निहत्थे पे भी वार करना कार्य है क्या? केशव जो नहीं शस्त्र गहाऊं, तो लागू गंगा जननी को शांतन शील का। प्रभु का मान टले टल जावे, पर भक्त का मान न टलने पावे। प्रभु ने ये संकल्प किया है कि मैं युद्ध में शस्त्र नहीं उठाऊंगा, और
भक्त ने कहा है युद्ध में तो तुम्हें शस्त्र उठाना ही पड़ेगा। और आज वही बात भीष्म पितामह ने कहा, अरे केशव, आपने तो सारी बातों को याद रखा, पर आज मैं बाणों की सरसैया में पड़ा हूं, क्या आज वो कृपा नहीं होगी क्या? भीष्म पितामह के सामने द्वारकाधीश श्री कृष्ण खड़े हैं। सदैव देवो भगवान प्रतीक्षता कलेवरं या वदितं हिनोम्यहं प्रसन्नहासा रुडिलोचनोल्लस मुखाम्बुजोध्यान पथश्चतुर्भुजो। हे गोविंद, बस मुझे यही प्रतीक्षा थी, सदैव देवो भगवान प्रतीक्षता, आपकी ही तो प्रतीक्षा थी। क्या जब मेरा अंतिम समय आवे, जब मेरी अंतिम अवस्था आवे, तो बस आप मेरे सामने खड़े होकर के दर्शन देते रहना। हर जीवात्मा की एक तलाश रहती है, हर व्यक्ति की इस कथा का, यज्ञ का, दान का, गंगा स्नान का एक कार्य है। हे केशव, जब मेरी अंतिम अवस्था आवे, उस समय आपकी यह सुंदर मोहिनी झांकी मेरे नजरों में बसी हो और मैं आपका दर्शन करते हुए मेरा ये जीवन आपके धाम के लिए प्रस्थान करे। गोविंद से प्रार्थना किया, केशव, एक मेरी पुत्री है, पुत्री का आप वर्ण कर लेना, विवाह कर लेना, और मेरी कोई अभिलाषा नहीं। कन्हैया ने कहा, पितामह, आप तो अखंड निष्ठिक ब्रह्मचारी हो ना, आपका विवाह हुआ नहीं, फिर वो पुत्री कहां से आ गई? केशव, बस वो पुत्री कौन सी है? वो पुत्री का जरा नाम सुनिए। वो पुत्री कोई दूसरी नहीं है, वो पुत्री यही मति रूपी पुत्री है। केशव, ये मेरी मति रूपी पुत्री में आप इसका कब वर्ण करेंगे, आप इसको कब सहर्ष स्वीकार करेंगे? जब मेरी इस मति रूपी पुत्री में कोई विकार न हो, कोई कामना न हो, कोई तृष्णा न हो, कोई वासना न हो, तब तो आप इसे स्वीकार करना। और जब इसमें कोई कामना हो, वासना हो, तृष्णा हो, तो आप इसे कभी स्पर्श मत करना। निर्मल मन जन सो मोहि पावा, निर्मल क्या कहा? ये जो मेरी मति रूपी, और इस श्लोक को पुष्पताग्रा छंद में भी निर्मित कर दिया, प्रार्थना कर दिया। इति मैं ते रूप कल्पिता वितृष्णा भगवते सातत गर्भे विभुम्नि। इति मैं ते रूप कल्पिता वितृष्णा भगवते सातत
छंद से निवेदित किया, हे केशव इति मति, ये जो मेरी मति रूपी पुत्री है इसका आप वर्ण करें, विवाह करें। कब? जब हमारी अंतिम अवस्था। इसीलिए ये जो सारे कार्य हम लोग करते हैं क्यों? हे गोविंद, हमारी अंतिम अवस्था आवे ना, उस समय इतना तो करे न स्वामी, इतना तो करे न स्वामी, इतना तो करे न स्वामी, जब प्राण तन से गोविंद मेरा
भीष्म पितामह कि इस प्रसंग से जब हमारी अंतिम अवस्था आवे उस वक्त हमारे श्रीमुख में प्रभु का ये जो हमारे इस प्रसंग का मात्र एक अभिप्राय है, हमारी यज्ञ, हमारा दान, हमारे गंगा स्नान या हम जो भी घर में पूजा पाठ दान यज्ञ सत्कर्म जो भी जीवन में करते हैं मात्र उसका एक प्रयोजन है। क्या? हे प्रभु, जब हमारी अंतिम अवस्था, अंतिम समय, अंतिम क्षण आवे बस उसकी इतनी ही कृपा कर देना, उस वक्त आपके सिवा मेरे नजरों में, मेरे मन में दूसरा कोई और नहीं रहना चाहिए। क्यों? इसीलिए कहा कि धीरे धीरे हम लोग कहते हैं बहुत लोग, महाराज अभी हमारी बाल्यावस्था भी हम भजन क्यों करेंगे, जब हम बूढ़े हो जाएंगे तो भजन करेंगे। लेकिन सही समय तो यही है भजन का एक। अच्छा आप बताओ जरा, भोजन, भोजन में मात्रा लगा है ना, भजन भोजन की एक मात्रा है। अगर आप उस मात्रा से ज्यादा भोजन कर लोगे तो गड़बड़ हो जाएगा कि नहीं। पर भजन में कोई मात्रा है क्या? आप भजन को दिन रात 24 घंटे करते रहो, क्या कभी नुकसान करने वाली है क्या? आज तक किसी ने सुना है कि इस बंदे ने इतना भजन किया, इतना कीर्तन किया, इसको नुकसान दे गया? पर आपने ये जरूर सुना होगा इस बंदे ने इतना ज्यादा भोजन कर लिया, इसको नुकसान किया। इसलिए
भोजन की तो मात्रा है, पर भजन की कोई मात्रा नहीं है, और भजन करने की कोई अवस्था भी नहीं है। बाल्यावस्था से लेकर के और अंतिम अवस्था तक भजन करना चाहिए। और हम लोग कहते हैं अरे महाराज अभी से हम कथा सुन लें, अभी से हम गंगा स्नान कर लें, अभी से हम बद्री नारायण यात्रा कर लें। अरे जब घुटने जवाब दे जाएंगे, अभी आप आगे सुनोगे भगवान के पाने के सारे तरीके क्या क्या होते हैं। इसलिए भगवान को पाने का कोई और व्यक्ति जैसा कार्य करता है उसको उसी प्रकार से फल भी मिलता है, ये सभी को पता है। इसलिए भगवान का भजन करने में इधर राजर्षि परीक्षित, इनके बाबा पांडव, आज परीक्षित जी का श्रेष्ठ सुंदर अवतरण तो हुआ। इनके जो बाबा पांडव थे ना, ये क्या किए, पुत्र अपने परीक्षित को क्या किया, प्रपौत्र को राज्यपाट समर्पित किया और तीर्थ यात्रा के लिए चल पड़े। हम सबकी आयु निर्धारित है 5 वर्ष से 25 वर्ष तक विद्योपार्जन, 5 वर्ष से 25 वर्ष तक हमें क्या करना चाहिए, विद्या का अर्जन करना चाहिए, पढ़ाई करना चाहिए। फिर महाराज इसके बाद 25 से 50 वर्ष तक भजन, परिवार का पोषण, समाज का कार्य, 25 से 50 वर्ष तक इसी में हमें भजन, भोजन, परिवार, समाज। फिर इसके बाद महाराज 50 के बाद 51, 52, फिर क्या करना चाहिए, अपने मन को वन बना लेना चाहिए। कारोबार बच्चे करें तो ठीक, न करें तो ठीक, यानी अपने मन को वीरान बना लो, घर पे रहना, आनंद से ठाकुर जी का स्मरण करना। और जब व्यक्ति नहीं मानता तो वो बेटे क्या करते, अब बाबूजी की बुद्धि, इसके बाद गिनती गिनते जाइए, जैसे 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 में जैसे फिर कहते अब बाबूजी की बुद्धि सठिया गई। कहते हैं ना बच्चे घर के, अब आपको समझ में थोड़ी कम आती है इसलिए आप चुप बैठो। बाबूजी बच्चे घर के कहने लगते हैं। इसलिए 51 वर्ष तक, जैसे 51 में प्रवेश की गिनती कहती है, आप अपने मन को वन बनाओ, एकांत में सुंदर भगवान का नित्य अनुसरण करो। और ये बच्चे सारे कार्यों को, और जो व्यक्ति नहीं, अभी हम दुकान की गद्दी छोड़ने वाले नहीं, चाहे हमारी लकड़ियां मार्केट पर बाट देखती हो, भगवान का भजन करने में मन नहीं लगता और गद्दी में अगर बैठता नहीं तो चैन बढ़ता नहीं, तो फिर विषम परिस्थिति। इसलिए आज परीक्षित के पूज्य बाबा पांडवों ने क्या किया, पुत्र को सब कुछ समर्पित किया और जंगल की यात्रा करने लगे, भगवान का भजन। नते गुणा के सयसोधरा वारधार जले भयमस्ति किंचे न्यवर्तितव्यं भवता कथंचन क्षेत्रे मदीयं त्वं धर्मबन्धो। आज परीक्षित राज्य का पालन करते, और परीक्षित का राज्य कैसे चलता महाराज, किसी को अपने घर में लाख लगाने की जरूरत नहीं रहती, सारे लोग आनंद के साथ। क्षेत्रे मदीयं त्वं धर्मबन्धो, सारा क्षेत्र, सारा राज्य धर्म के मार्ग पर चलता और बड़े आनंद के साथ जीवन जीते। किसके राज्य में, परीक्षित के राज्य में। और ये बात कलयुग देख रहा था, कहा अरे देखो इतना बड़ा राज्य और यहाँ किसी को लाख लगाने की जरूरत नहीं, सारे लोग बड़े आनंद के साथ, और कोई दुखी
न तो पशु न पक्षी न कोई मानव प्राणी, सभी लोग बड़े आनंद के साथ में। कलयुग ने कहा चलो एक बार हम भी तो चले, जरा देखें। अब राजर्षि परीक्षित के राज्य में कलयुग का प्रवेश हो गया। कलयुग आया, क्या करता? हाथ में तलवार लिया और पृथ्वी रूपी गाय को धर्म रूपी बैल के सामने खड़े होकर के प्रताड़ना दे रहा है। परीक्षित ने सोचा आज तक मेरे राज्य में कोई किसी को दंडित नहीं किया, और ये कौन आ गया? जैसे परीक्षित ने देखा, तुरंत अपनी तलवार उठाया और कलयुग के सामने, कलयुग को मारने के लिए, और जैसे खड़ा हुआ परीक्षित ने, जैसे तलवार उठाया, कलयुग तुरंत हाथ जोड़ के खड़ा हो गया। यत्र क्वांचन वश्यामि सर्वभौम तवाज्ञय लक्ष्येत तत्रापि त्वमेते सोरसाननम्। अरे महाराज, आप हमें मृत्युदंड देना चाहते हैं, ये संपूर्ण राज्य आपका, बोलो मैं कहां जाऊं? आप हमें मृत्युदंड क्यों दे? तो आप हमें जगह दे दो, हम चले जाएंगे, हमें मृत्युदंड मत दो। और आपके बाबा पांडवों ने कहा है कि शरण में आए हुए व्यक्ति को कभी मृत्युदंड नहीं देना चाहिए, और चरणों में गिर पड़ा। कलयुग ने जैसे चरणों में परीक्षित के गिरा, परीक्षित ने कहा ठीक है, जाओ, मैं तुम्हें स्थान दिया, जाके वहां निवास करना, इधर मत आना। कलयुग को परीक्षित ने जगह दे दिया, 4 जगह। कौन कौन सी? अभ्यस्थिता तस्मै अस्थानी कलियुग दो। कलयुग को स्थान परीक्षित दे रहे, कहाँ कहाँ? द्यूतम पान श्रिय सुना यत्र धर्म चतुर्विध। जहाँ पे द्यूत क्रीड़ा होती हो, जुआ खेला जाता हो, वेश्यावृत्ति होती हो, मदिरालय पान किया, मदिरालय, और जहाँ अन्याय अनीति अधर्म का धन अर्जित किया जाए, वो कलयुग का अड्डा है। जहाँ पे ताश के पत्ते फेंके जाएं, जुए खेली जाएं, सट्टे लगाए जाएं, और जहाँ पे वेश्यालय हो, जहाँ पे मदिरालय हो, ये कलयुग का प्रत्यक्ष अड्डा है। और आपको एकदम प्रत्यक्ष बात बता रहा हूं, जिस घर में अगर इसका कार्य शुरू हो गया, वेश्यालय में या मदिरालय में, आप राजा नहीं, आप कुबेर के भंडार में बैठ जाओ बाबूजी, कुबेर के भंडार में भी बैठ जाए बंदा, और अगर वो वेश्यालय का मार्ग प्रशस्त करने, वेश्यालय के मार्ग पर चलने लगा या मदिरालय के मार्ग की तरफ, ये कलयुग का प्रत्यक्ष। और तीसरी जगह, जो अन्याय अनीति अधर्म का धन अर्जित करने लगे, जिसको कहते हैं ब्याज उधारी, अनेक अनेक प्रकार की, ये 4 जगह हैं। अगर ऐसा कार्य करने लगे, चल कलयुग को स्थान दिया, लेकिन कलयुग से नहीं रहा गया। कलयुग ने फिर प्रार्थना किया, क्या? पुनश्च याचमानाया जात रूपा मद प्रभु। पुनः याचना किया, किसने? कलयुग ने। महाराज 4 जगह दिया, कोई ठीक नहीं है, एक जगह सुंदर दे दो ना, एक ठीक दे दो, कम से कम अच्छी हो, पवित्र हो, सुंदर हो। पुनश्च याचमानाया जात रूपा मद प्रभु ततो लवृतं मंदम कामं राजो वैरं च पंचमम्। 5वां स्थान पुनः याचना किया, महाराज
एक जगह सुंदर दी होगी। परीक्षित ने कहा ठीक है जाओ, 5वां जगह तुम्हें पवित्र जगह दिया, किसमें? सोने में, सुवर्ण में। तो कहा महाराज जैसे नदियों में श्रेष्ठ गंगा, देवताओं में श्रेष्ठ नारायण, इसी प्रकार से धातुओं में श्रेष्ठ सुवर्ण। तो महाराज एक बात बताओ, जब सोने में भगवान का वास होता है तो फिर कलयुग का वास कैसे हो सकता है? प्रश्न उठा कि नहीं? कहा महाराज कौन से सोने में कलयुग का वास है? जो अन्याय से, अनीति से, अधर्म से अर्जित किया जाए उसमें कलयुग का वास होता है, और जो न्याय से, नीति से, धर्म से अर्जित किया जाता है उसमें भगवान का वास होता है। अब राजर्षि परीक्षित ने 5वां जगह दे दिया, और इधर परीक्षित के पास भी एक ऐसी वस्तु थी जो अन्याय से अर्जित किया गया था। कौन था? बाबा भीष्म। इधर पांडवों ने, भीम दादा ने क्या किया था? जरासंध को पराजित किया, और जरासंध का जो मुकुट था उसको उतार के लाया और राज्य कोष में रख दिया था। आज परीक्षित को याद आया, बड़े दिन हो गए बाबा पांडवों के राज्य कोष को खोला नहीं, चलो खोल के देखूं कोई जगह क्या क्या रखा है कोष में। और जैसे राज्य कोष को खोला तो क्या देखा? सुंदर सोने से चमचमाता मुकुट। और जैसे परीक्षित ने देखा इतना सुंदर मुकुट हमारे बाबा ने अर्जित किया, और परीक्षित ने आज उस मुकुट को उठाया और ला करके अपने सर पे धारण कर लिया। सूर्य की किरणें निकलने लगी, राजा को प्यास लगी, परीक्षित महाराज को, और आश्रम घूमते घूमते समीक ऋषि के आश्रम की ओर चले गए। जिस आश्रम में रोज जाते थे, वेश बदल करके, ऐसे वेश बदल के जाएं कि जिससे ऋषि को पता न चले कि राजा आया है। इसलिए कि अगर पता चलेगा ऋषि को कि लेकिन जब दांत दिया तो क्या भोजन नहीं देगा? अवश्य देगा। परीक्षित तुम सोचते हो कि हम भगवान का भजन करेंगे तो परिवार का पोषण कैसे करेंगे? लेकिन परिवार का पोषण करते हुए भी अगर जो भगवान का भजन करते हैं वही तो सबसे बड़ी श्रेष्ठता है। तस्मात् भारत सर्वात्मन भगवान हरीश्वर स्तोतव्यो कीर्तितव्यश्च श्रेता चेता भयम्। अरे परीक्षित, यही तो सबसे बड़ी बात कि भगवान का भजन हम हर परिस्थिति में। कहा महाराज अच्छा ठीक है, आपने कहा परिवार के साथ भी, अलग भी, हम हर परिस्थिति में उनका भगवान का भजन कर सकते हैं, लेकिन और भी कोई उपाय है, कोई मार्ग है क्या? कहा हाँ, भगवान को पाने का सबसे पहला मार्ग क्या है? कहा भगवान का भजन करने का और भगवान को पाने का पहला तरीका। सबसे पहला तरीका जरा इसको ध्यान से सुनना। पहला मार्ग क्या है? जितासनो जित श्वासो जित संगो जितेंद्रिय। सबसे पहला तरीका अपने आसन को, जितासनो, आसन को जीतो। सुंदर पालथी मार करके बैठो 4 घंटे, 5 घंटे, 3 घंटे, 2 घंटे। लेकिन महाराज ये घुटने वाली प्रॉब्लम है, 1 घंटे के आधे घंटे भी घुटना मोड़ के बैठ जाऊं तो ये बात गठिया जो है ये ऐसा जकड़ रखा है कि बैठने का तो मुश्किल कर देता है। सबसे पहला तरीका परमात्मा को पाने का मात्र क्या है? जितासनो, आसन को जीतो और सुंदर सुखासन में बैठो 4 घंटे, 3 घंटे, 5 घंटे, 2 घंटे। पहला तरीका, ये सबसे सही आसन यही बताया गया है। लेकिन जब इस आसन में भगवान के पास बैठते हैं ना तो 5 से 10 मिनट, 20 मिनट से ज्यादा बैठना कठिन होने लगता है।
अच्छा महाराज, पहला, अब दूसरा, फिर दूसरा मार्ग सुनो। जितस्वासो, प्राणायाम के माध्यम से सुंदर परमात्मा को पाने का। अच्छा महाराज, तीसरा, जित संगो, संग का परित्याग करो। फिर चौथी बात, इंद्रियों का परित्याग करो। और इसके बाद स्थूले भगवतो रूपे मनः सायते इंद्रिय, और फिर उस परमात्मा का स्मरण करो, ध्यान करो। कहा महाराज ठीक है, ये आसन की बात हो गई, और भी उस परमात्मा को पाने का कोई, अच्छा भगवान को इसलिए भी कहा महाराज, भगवान का भजन इसलिए भी हमें नहीं करना चाहिए। कहा क्यों, किस लिए करना चाहिए? अकाम है सर्व कामुवा मोक्ष काम उदारिधि तीव्रेण भक्ति योगेन एजतः पुरुषः परम। कहा भगवान का भजन हमें इसलिए नहीं करना चाहिए, क्या हमें दौलत मिल जाए, पुत्र मिल जाए, परिवार मिल जाए, समाज मिल जाए। कहा नहीं, अकामः सर्व कामो मोक्ष काम उदारिधि। धन दौलत की बात छोड़ो, हमें आपसे मोक्ष की भी जरूरत नहीं है। हम आपका भजन इसलिए नहीं करेंगे कि हम आपका भजन कर रहे हैं तो हमें आप वैकुंठ दे दो, मोक्ष दे दो। कहा नहीं, आपका भजन करने का मेरा एक प्रयोजन है, क्या? तीव्रेण भक्ति योगेन एजतः पुरुषः परम। हे परमात्मा, बस आपके चरणों में मेरी भक्ति बनी रहे, प्रीति बनी रहे, इसलिए भगवान का भजन होना चाहिए, करना चाहिए। इसलिए नहीं, ना हमें वैकुंठ चाहिए, ना मुझे स्वर्ग चाहिए, ना मुझे मोक्ष चाहिए, बस चाहिए तो क्या? तीव्रेण भक्ति योगेन। और हम लोग यही नहीं करते, हम लोग भगवान का भजन तो करते हैं, पर भगवान के भजन में हमारी लिस्ट बड़ी लंबी चौड़ी रहती है कि नहीं? इसलिए भगवान के भजन में हमारी लिस्ट लंबी चौड़ी नहीं रहनी चाहिए। और इस श्लोक में तो कह दिया कि महाराज कामयो एजतः समाकामा। महाराज हमारे मन में कोई कामना नहीं है, न मोक्ष की, न वैकुंठ की, न किसी भी प्रकार की, बस एक कामना है, क्या? आपके चरणों में प्रेम बना रहे, भक्ति बनी रहे। अच्छा महाराज, और फिर कहा महाराज और भी कोई तरीका है, सहज तरीका, कि उस परमात्मा को पाने का और भी कोई अच्छा सुंदर मार्ग हो तो बता दो। तो सुंदर मार्ग बता रहे हैं, क्या? यद कीर्तनम यस्मरणम यदर्हणम यद वंदनम यस्मरणम यदर्हणम सद्यस्य लोक विधनोति कल्मष तस्मै सुभद्र श्रवसे नमो नमः। महाराज पहला तरीका, यद कीर्तनम, सुंदर आसन को जीतो और भगवान का कीर्तन करो। अच्छा महाराज हम भजन नहीं, कीर्तन नहीं करेंगे तो और कोई तरीका? तो फिर दूसरा तरीका, कहा महाराज अगर आप भजन नहीं कर सकते तो क्या करो? तपस्विनो दान परायसस्विनो मनस्विनो मंत्रविदः सुमंगला। अगर आप भगवान का कीर्तन नहीं कर सकते तो क्या करो? तपस्विनो, जंगल में जाओ और क्या करो? तपस्या करो। अच्छा महाराज अगर हम तपस्या भी न करें तो कहा दान परायसस्विनो, द्वार पे बैठो और खूब दान करो। अच्छा महाराज अगर हम दान भी न करें तो कहा फिर चौथा तरीका, मनस्विनो मंत्रविदः सुमंगला, सुंदर वेद मंत्रों का उच्चारण करो। हिरण्यवर्णा हिरण्यं सुवर्ण रजसत्रजा चंद्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो महावः। इस प्रकार से सुंदर वेद मंत्रों का उच्चारण करो।
वेद मंत्रों का पाठ कर पाएंगे क्या? या हम वेद मंत्रों का पाठ नहीं कर सकते तो हम द्वार पर बैठ करके दान भी नहीं कर सकते, फिर हम जंगल में जाके एकांत में बैठ के तपस्या भी नहीं कर सकते। क्या जंगल में जाके तपस्या हो सकती है? क्या दिन रात द्वार पे बैठ करके दान लुटा सकता हूं क्या? क्या वेद मंत्रों का हम अनुसरण कर सकते हैं, वाचन कर सकते हैं क्या? न मैं वेद मंत्रों का पाठ कर सकता, न मैं जंगल जा सकता, न मैं तपस्या कर सकता, न मैं जंगल में भी नहीं जा सकता तपस्या करने के लिए, और मैं दिन रात द्वार पे इतना धन भी नहीं कि दिन रात दान लुटाते रहूं, और न मैं वेद मंत्रों का भी उच्चारण नहीं कर सकता। तो कहा महाराज चौथा तरीका सबसे सरल, यत् कीर्तनम यस्मरणम यदर्हणम यदवंदनम यस्मरणम यदर्हणम। परीक्षित को बताया, परीक्षित इन चारों में से सबसे श्रेष्ठ सुंदर तरीका, न हम दान कर सकते, न मंत्र जप सकते, न हम तपस्या कर सकते, लेकिन इसमें सबसे सहज तरीका क्या है? यत् कीर्तनम, सुंदर अपने घर में, अपने कार्य में, अपने हर उसमें रहते हुए क्या करो? जिस देश में, जिस देश में परिवेश में रहो, राधा रमण राधा रमण राधा रमण कहो। जिस देश में, जिस देश में, देश में रहो,